हेलो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं अंतरिक्ष में अंतरिक्ष यात्री बिना आवाज के एक दूसरे से बात किस प्रकार से करते हैं? चांद और सूरज को ग्रहण कैसे और क्यों लगता है? क्या आपने कभी सोचा है कि ध्रुव तारा हमेशा उत्तर दिशा में ही क्यों होता है? जानने के लिए वीडियो अंत तक देखिए। फैक्ट नंबर 1, आप में से कई लोग जानते होंगे कि चंद्र ग्रहण कैसे होता है। सूर्य की परिक्रमा के दौरान जब पृथ्वी चांद और सूरज के बीच आ जाती है, यानी जब तीनों एक ही सीधी रेखा में होते हैं, तब पृथ्वी की छाया चांद पर पड़ती है, जिससे चांद पर अंधेरा छा जाता है। और हम सब जानते हैं चांद की अपनी कोई रोशनी नहीं है, जिसके कारण चांद पर अंधेरा छा जाता है। इसी को हम चंद्र ग्रहण कहते हैं। फैक्ट नंबर 2, सूर्य ग्रहण की कहानी भी कुछ ऐसी ही है। जब चंद्रमा पृथ्वी और सूरज के बीच आ जाता है, इस वजह से सूर्य की रोशनी पूरी तरह से या कुछ रूप से पृथ्वी पर नहीं पड़ती है और हम अंधेरा महसूस करते हैं। इसी को हम सूर्य ग्रहण कहते हैं। फैक्ट नंबर 3, ध्रुव तारा हमेशा उत्तर में ही दिखाई देता है, क्योंकि यह पृथ्वी के नॉर्थ पोल के ठीक ऊपर स्थित होता है। पृथ्वी गाड़ी के पहिए की तरह न घूमते हुए लट्टू की तरह घूमती है, जिससे कि नॉर्थ पोल में स्थित ध्रुव तारे की दिशा कभी नहीं बदलती। क्या आप जानते हैं कि आप पृथ्वी से भी मंगल को देख सकते हैं? मंगल के अलावा भी आप कई ग्रहों को देख सकते हैं। मंगल ग्रह आकाश में लाल रंग की रोशनी के रूप में दिखाई देता है, इसलिए इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है। मंगल ग्रह को पूर्व दिशा में देखा जा सकता है। बादल न हो तो बिना टेलीस्कोप के भी मंगल ग्रह को देखा जा सकता है। मंगल ग्रह और पृथ्वी के करीब आने की घटना हर 2 साल में एक बार होती है। इसी तरह पृथ्वी से हम कुल 5 ग्रहों को देख सकते हैं, जो कि बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति और शनि है। इन ग्रहों को देखने का सबसे अच्छा समय सूर्यास्त के बाद और भोर से पहले होता है। फैक्ट नंबर 5, क्या आप जानते हैं अंतरिक्ष में आवाज एक जगह से दूसरी जगह तक नहीं पहुंच सकती, क्योंकि ध्वनि को प्रसारित करने के लिए अंतरिक्ष में हवा नहीं होती है। अंतरिक्ष में यात्री रेडियो रिसीवर की मदद से एक दूसरे से बात करते हैं। रेडियो रिसीवर वेव्स को साउंड वेव्स में बदलता है। इसके अलावा इमरजेंसी के लिए यात्रियों को साइलेंस सिग्नल्स की ट्रेनिंग भी दी जाती है। हे गाइस, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।